कोविड भली चिंता बढ़ाला फ्लू बहु संख्यार लोके ए थंडा ज्वर काशरे पड़ुंट लंबा समय धरी लोक थंडा ज्वर काश हो ICMR रिसर्च कहूँ इन्फ्लुएंजा H3N2 एभली स्थिति बुझुछि एभली लक्षण जदि लंबा समय धरी रुहे ताहले केंद्र सरकार गोटे निर्देशावली जारी करिसेंती आपन को कोविड भली प्रिकॉशन नेबाक पड़िबो आपन को बारंबार साबुन रे हाथ धोइबाक पड़िबो आखि नाक को बारंबार छुईबे नाही एवं जुआड़े जाउछंती बाहर को मास्क पिंधिकी जिबे एवं सबुठ बड़ कथा होची आपण बिना डाक्तरी परामर्श रे औषध सेवन करंतु नाही किंबा एंटीबायोटिक खाउतु नाही जदि आपण मन इच्छा खाउछंती ताहले आपणको शरीर पर ये प्रभाव पकाइबो प्रतिकूल प्रभाव पकाइबो जदि लक्षण रहुची लंबा समय धरी ताहले आपण तुरंत हॉस्पिटल जांतु डाक्तरी परामर्श हिसाब रे औषध सेवन